कश्मीर की हरी भरी वादियों में 8वीं शताब्दी में महाराज ललितादित्य मुक्तापीड ने मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण कराया। यह मंदिर सूर्य देवता के मार्तंड रूप को समर्पित था। मंदिर के चारों ओर 84 छोटे मंदिर थे, जो इसकी भव्यता को और बढ़ाते थे। कहा जाता है कि मंदिर के गर्भगृह में सूर्य देवता की ऐसी प्रतिमा थी, जो सुबह की पहली किरण के साथ चमक उठती थी, मानो स्वयं देवता प्रकट हो रहे हों। 15वीं शताब्दी में सिकंदर बुत शिकन के शासनकाल में इस भव्य मंदिर को नष्ट कर दिया गया। आज इसके खंडहर हमें उस समय की समृद्धि और कला की याद दिलाते हैं।